अस्सलाम वालेकुम गाइस। अब हम ऑरेंज लाइन ट्रेन में आपको सोचा ऑरेंज लाइन ट्रेन दिखाते हैं। आइए। आओगे ना मुझे बता के आना, खाना खाना चल रहे खाए। ये हमने टिकट लिया है गाइस। ये देख सकते हैं हम लोग ऑरेंज लाइन ट्रेन में आए हुए हैं और ऑरेंज लाइन का ये स्टेशन है। ये देख सकते हैं आप लोग। मुझे यहाँ से नियाजी अड्डे जाना है, टिकट परचेज़ करके सियालकोट जाना है। देखिए हम लोग ओके जानू। ओके जी, आगे बता देना, ठीक है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। हाँ बस ओके, अल्लाह हाफिज़। अगला stop स्टेशन बाहर जाने से नेक्स्ट स्टॉप स्टेशन और कार्टून अफराद के लिए अपने विशेष गाइस मुझे तो बहुत पसंद आई लाइन लाहौर में। बस ये अपना ट्रेन के अंदर ही स्क्रीन लगी हुई है, इसमें सारा मैप बता रहे हैं कि क्या सेफ एंड प्रिकॉशंस होने चाहिए ट्रेन के अंदर। और अभी हम कराची से लाहौर आए हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि आम ट्रेन से ज़्यादा तेज़ ये चल रही है। बहुत ही अच्छी सर्विस। गाइस अब हम लोग यहाँ से अड्डे पर उतर गए और अब हम लोग सियालकोट की तरफ जा रहे हैं। सियालकोट की लेंगे टिकट इंशाल्लाह सियालकोट। सफ़र बहुत ही अच्छा रहा और जैसे कि पहले हम कराची से लाहौर आए, लाहौर में हमारे मुझे 2-3 कुछ काम थे वो करे। उसके बाद लाहौर से बाय रोड कराची और सब
बाय रोड सियालकोट के लिए पहले। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा सफ़र गुज़रा। थोड़ा लेट हो गई गाड़ी, लेकिन बहुत अच्छा सफ़र गुज़रा। अल्हम्दुलिल्लाह साथ खैरियत के साथ सफ़र गुज़र गया, ये सबसे बड़ी बात है। अभी हम लोग सियालकोट के लिए सियालकोट के जो मेन लारी अड्डा है वहाँ पे गाड़ी जा रही है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये हमारा सफ़र था लाहौर से सियालकोट और ये 2 घंटे का सफ़र था बाय रोड, जो कि ख़त्म पसीर होता है।